रैनोप्लास्टी मतलब नाक से रिलेटेड नाक की सर्जरी को बोला जाता है। इसको नोज जॉब भी कहा जाता है। इंग्लिश में नोज जॉब बोलते हैं और हिंदी में इसको नाक की सर्जरी बोलते हैं। ये दो टाइप की सर्जरी होती है रैनोप्लास्टी मतलब। एक होता है नाक का आकार चेंज करना और एक होता है जब ब्रीदिंग डिफिकल्टी होती है उसमें जो सर्जरी होती है उसमें। इन दोनों सर्जरीज को रैनोप्लास्टी कहा जाता है। नहीं, मेनली ये दो ही प्रकार होते हैं। एक होता है कि जैसे अगर टेढ़ी नाक है या भद्दी नाक है या नाक में कोई ऐसा दबाव है या हड्डी उठी हुई है, उस वजह से अगर नाक एक बहुत बड़ा रोल प्ले करता है चेहरे में। नाक सबसे उभरा हुआ पार्ट है चेहरे का। तो नाक अगर सही नहीं दिखती है तो पूरा चेहरा खराब दिखता है। उसको सही करने के लिए जो ये सर्जरी होती है उसको राइनोप्लास्टी बोलते हैं मेनली। ये एक इंडिकेशन होता है सर्जरी करने का। छोटी नाक को थोड़ा बड़ा करना, बड़ी नाक को थोड़ा छोटा करना, चौड़ी नाक को पतला करना, पतली नाक को थोड़ा अगर चौड़ा कर सकते हैं। अगर टिप जो होती है ये अगर बड़ी है तो इसको हम थोड़ा शार्पन कर सकते हैं। उठी हुई नाक को थोड़ा दबाना या दबी नाक को उठाना, ये सब थोड़े कॉस्मेटिक इंडिकेशन है। प्लस दूसरा जो इंडिकेशन है राइनोप्लास्टी का, जो नाक के अंदर सांस लेने के लिए वॉल्व्स होते हैं। कार्टिलेज जो होती है नाक की, जो हड्डियां होती हैं वो वॉल्व्स का आकार लेती हैं। तो ये वॉल्व्स में थोड़ा सा ऑब्स्ट्रक्शन आता है या वॉल्व्स अगर दबे हुए रहते हैं तो इनको भी रैनोप्लास्टी की सर्जरी के द्वारा खोला जाता है, जिससे कि सांस लेने में आसानी रहे और सांस जो बराबर जितनी मात्रा में जानी चाहिए उतनी मात्रा में जाए। उसके लिए भी हम रैनोप्लास्टी की सर्जरी करते हैं। जी। ये एक सर्जरी खराटे की समस्या एक्चुअली पूरा जो नाक के पीछे का पोर्शन होता है उससे ज्यादा रिलेटेड रहती है। पर डेफिनेटली राइनोप्लास्टी जो होती है सेप्टोराइनोप्लास्टी, ये भी इसका एक पार्ट है। अगर जो हमारा जो नाक का ऊपरी हिस्सा होता है सेप्टम, अगर ये थोड़ा टेढ़ा होता है, इसकी वजह से नाक में आता है ऑब्स्ट्रक्शन। तो जब नाक में ऑब्स्ट्रक्शन आता है तो अगर रुक के नाक आती है तो आदमी फिर या तो मुंह से सांस लेता है या फिर पीछे के जो टर्बिनेट्स अंदर में जो होते हैं वो बढ़ जाते हैं। उसकी वजह से खर्राटे आते हैं। तो डेफिनेटली जरूर यह है कि राइनोप्लास्टी खर्राटे में भी अगर नाक में ऑब्स्ट्रक्शन है, नाक के बाहरी हिस्से में ऑब्स्ट्रक्शन है, तो ये जरूरी है खर्राटे को ठीक करने के लिए।